रॉबिन पक्षी छोटे, चपल और खूबसूरत पक्षी होते हैं, जो अक्सर अपने नारंगी सीने और भूरे रंग के शरीर से पहचाने जाते हैं। इन्हें विशेष रूप से यूरोप, एशिया और उत्तरी अमेरिका में देखा जाता है। रॉबिन पक्षी अपने मधुर गीत के लिए प्रसिद्ध हैं, खासकर सुबह के समय। ये सर्वाहारी होते हैं जो कीड़े, फल और छोटे बीज खाते हैं। रॉबिन का घोंसला आमतौर पर पेड़ों, झाड़ियों या दीवारों की दरारों में होता है। ये पक्षी अपने क्षेत्र के प्रति अत्यधिक सुरक्षात्मक होते हैं और घुसपैठियों को दूर भगाने के लिए संघर्ष भी कर सकते हैं।